एक जीवंत बगीचे में एक अकेला बीज अंकुरित हुआ, जिसने एक नाजुक फूल को जीवन दिया। इसकी पंखुड़ियाओं, रंगों का बहुरूप दर्शक, प्रकृति की सुंदरता की कहानियां फुसफुसाती हैं। प्रत्येक फूल में सूरज का रहस्य, बारिश का नृत्य और हवा की कोमल दुलार का रहस्य छिपा हुआ था। जैसे जैसे मौसम सामने आया, फूल लचीला हो गया, अस्तित्व के बदलते बगीचे में अनुग्रह और जीवन के शाश्वत चक्र का प्रतीक बन गया।